अच्छा तो दोस्तों आज की वीडियो के हमारे पास 3 हिस्से हैं, ठीक है। 3 मुख्तलिफ लोगों के अपने अपने सवालात हैं, उनके हम जवाब देंगे और वो सवाल वीडियो की सूरत में उन्होंने वीडियोस भेजी हैं, तो हम कोशिश करेंगे कि उसका एग्जैक्ट जवाब दिया जाए और उनका मसला इंशाल्लाह हल किया जाए। सबसे पहले एक भाई हैं जिनके पास 2022 मॉडल बाइक है और वो क्या कहते हैं आप ज़रा सुन लें, उसके बाद आपको इसका जवाब देंगे। सर जी ये है अपना 22 मॉडल, ठीक है ना। अभी जो बक्से से आवाज़ आ रहा है वो सुन लो। तो उस्ताद जी आपने इस 2022 मॉडल बाइक की आवाज़ सुनी है। बंदा परेशान है चूँकि 22 मॉडल उसने लिया है तो ज़रा इतना ज़्यादा उसने ख़र्चा भी किया, तो इसके इंजन में से आवाज़ें आ रही हैं। वो तो बंदा कह रहा है क्लच साइड की आवाज़ है या क्लच बक्से की आवाज़ है, जो भी है। तो आप क्या समझते हैं कि 2022 मॉडल में अभी से ही ये मसले निकल के आ रहे हैं, किस चीज़ की आवाज़ आपको लग रही है जी? ये जो भाई भी हैं बादल जो है मैंने इसकी आवाज़ सुनी है। और दूसरी बात है कि 1 to 5 की जो क्लच बक्से की आवाज़ नहीं आती है और अच्छा। आवाज़ आती है तो या इसकी कैम गाड़ी की आवाज़ होती है या फिर इसके पुश राड होते हैं वो नीचे से कट जाते हैं उनकी आवाज़ होती है, या फिर सिलेंडर की जो इसकी पिन होती है राके वाली जो पिन होती है सही। उसकी आवाज़ होती है। और इसकी क्लच बक्से की कभी भी आवाज़ नहीं होती है। 70 में होंडा 70 में 0 मीटर आएगा उसमें क्लच बक्से की आवाज़ होती है। उसका क्लच आप दबाओगे तो उसकी आवाज़ ख़त्म हो जाएगी, लेकिन उसकी आवाज़ वो पैदाइशी यानी कि शुरू की आवाज़ है वो जब से वो होंडा आया है। और इसमें 1 to 5 में कोई बक्से की आवाज़ नहीं आई है। ठीक हो गया। तो मतलब कि ये क्लच बक्से की कोई आवाज़ नहीं है, तो महसूस क्या होता है, किस चीज़ की आवाज़ लग सकती है? मतलब जिस तरह ये बंदा बड़े करीब से इंजन से एक आवाज़ आपको दिखा रहे हैं, और क्या महसूस होता है कि ये आवाज़ है भी है या इतनी थोड़ी बहुत होती है आवाज़? नहीं, ये बक्से की नहीं है, ये कैम की है। और ये लाजमी गौर करें इस पे। कैम के अलावा और कोई कुछ नहीं हो सकता। या इसके सिलेंडर वाली पिन हो सकती है या कैम हो सकता है, ये 2 चीज़ें हैं। इसके अलावा नहीं हो सकता? नहीं, इसके अलावा नहीं। ठीक हो गया। तो चलें उस्ताद जी, ये तो समझ आ चुकी है कि नेक्स्ट एक वीडियो वो भाई ने भेजी है, उनके पास होंडा 70 बाइक है, तो उसका ब्रेक का थोड़ा मसला है। वो भी वीडियो आप देख लें, फिर उसके बाद आपने हमें जवाब देना है। अस्सलाम वालेकुम सर जी देखें, जब मैं ब्रेक लूज़ करता हूँ ना तो टायर घुमाता हूँ तो ये टायर फिर भी सही घूमता है, लेकिन जैसे ही सर मैं एक पॉइंट बढ़ाता हूँ, ब्रेक टाइट करता हूँ, तो सर ये टायर मुझे इस जगह थोड़ा सा जाम महसूस होता है, इतनी सी जगह पे। ये मिसाल पॉइंट है ये वाला, यहाँ से लेके तकरीबन यहाँ तक व्हील जाम है थोड़ा सा। तो सर ये किस तरह ठीक हो सकता है, कोई भी हल बता सकते हैं? तो उस्ताद जी आपने अभी वीडियो देख लिया, आपको क्या लगता है कि इनका क्या मसला हो सकता है? इनकी ब्रेक में जो मसला ये दिखा रहे हैं, बड़ा इन्होंने क्लियर दिखाया है और बड़ा नज़दीक करके हर चीज़ क्लियर बताई है, तो क्या मसला समझ में आता है आप? ये भी कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। अगर इसके ब्रेक शू आपने नए डालें इसके, तो इस जिस कंपनी के ब्रेक शू डालें ना उससे हट के आप किसी भी दूसरे किसी कंपनी के ब्रेक शू डालें और इंशाल्लाह हो सकता है ठीक हो जाए। अगर फिर भी ठीक नहीं होता तो फिर इसकी स्लिप नहीं डलवाएं, क्योंकि गर्म होकर इसकी स्लिप फूल गई है। कहीं से एक साइड से जो है ना हल्की सी फूल जाती है, जिसकी वजह से जिस टाइम ब्रेक आप हल्की सी टाइट करोगे तो जैसे ब्रेक शू खुलेगा तो वो एक जगह पे पकड़ करेगा। फिर या इसके में टूल लगवाएं या फिर इसमें स्लिप लगवाएं, ये दोनों यानी दोनों में से कोई सा भी हल निकाल के देखें, इंशाल्लाह ठीक होगी। ठीक हो गया उस्ताद जी। तो आगे चलते हैं और देखते हैं, एक और भाई ने एक सवाल भेजा है, उनका थोड़ा किक का मसला है, तो वो भी जो है वो वीडियो अभी देख लेते हैं और चेक करते हैं कि यार उनकी किक में क्या मसला आ रहा है। उस्ताद जी अभी आपको मैं एक और वीडियो दिखाता हूँ, उसमें चेक कर लें ज़रा। ये भाई हैं, ये भी काफ़ी परेशान है, इन्होंने बहुत ज़्यादा इनका जो है क्लच साइड का भी काम करवा लिया है, तो इनका मसला नहीं हल हो रहा। ये कहते हैं कि यार अभी आप ही कुछ कर सकते हैं, उसके अलावा नहीं हो सकता। बहरहाल मैं आपको अभी इसकी एक वीडियो दिखाता हूँ, आप देख लें, फिर उसके बाद आपने जवाब देना है। तो उस्ताद जी वीडियो अभी आपने देख लिया, तो आप क्या समझते हैं कि ये इनकी किक नीचे ही नहीं जा रही? किक जो है इस तरह लग रहा है कि जिस तरह फंस रही है, या अजीब सा एक मसला है। और ये बंदा काफ़ी सारा परेशान भी आ चुका है, इसने मुझे व्हाट्सएप पे काफ़ी सारे मैसेज किए हैं, कहते हैं कि यार मैंने काफ़ी चीज़ें चेंज की हैं पर मेरा मसला नहीं हल हो रहा, तो इसको आप ज़रा मसला हल करवा दें। आप भाई परेशान ना हो, आपका परेशानी का भी हल हमने निकाल लिया है।
और इसका मसला ये है कि आपने हो सकता है इसमें कोई तार भी नहीं डाल के देखी होगी, वरम भी नहीं डाली होगी, इससे कोई फ़ायदा नहीं है। सिर्फ इसमें आप इसकी साइड खुलवाएं, साइड खुलवा के इसका क्लच वाला फोक्स नया डलवाएं और उसके बाद इसकी क्लच वाली वरम है उसकी सफाई करा के फिटिंग करा दें, गाड़ी आपकी बिल्कुल स्टैंडर्ड पे हो जाएगी। ठीक हो गया। चूँकि इन्होंने उस्ताद जी क्लच पुशर चेंज करवाया है, मेरे ख्याल से केबल भी कह रहे थे चेंज करवाइए, बहरहाल इन्होंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की है, सारा इन्होंने काम करवाया है, तो इनका ये मसला हल नहीं हो रहा। तो क्या कहते हैं, क्लच फोक्स चेंज करने से मसला हल हो जाएगा? सिर्फ इसका क्लच वाला फोक्स डाल दें और क्लच की जो वरम होती है ना उसकी सफाई करके ग्रीस लगा के फिटिंग कर दें, इंशाल्लाह ये ज़िंदगी में दोबारा नहीं फंसेगी। ठीक हो गया। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी और जिन भाइयों ने हमें ये सवाल भेजे हैं उन तक ये वीडियो पहुंच चुकी होगी और उनको उनका ये जवाब मिल चुका होगा। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक लिए दीजिए हमें इजाज़त। और इसके अलावा अगर कोई भी आपके बाइक में मसला हो तो आप हमें अपने बाइक की वीडियो व्हाट्सअप कर सकते हैं, तो इंशाल्लाह हम पूरी कोशिश करते हैं कि आपको उसका बेहतर से बेहतर जवाब दिया जाए। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।